Hello everyone, in this video we discussed about mathematical modeling of mechanical system and we will discuss about mathematical modeling of electrical system in next video. It is request to all students, please watch this video up to end so that you can understand easily. First of all, we discussed about what is mathematical modeling. Mathematical modeling represents dynamic behavior of system by a set of mathematical equations. Most of control system are mechanical, electrical or a combination of two. Control system या फिर mechanical हो सकती है या फिर electrical या फिर दोनों type की, जैसे कि elevator. It has some body mass and when we give supply then it will work. अगर ऐसे system का हमें analyze करना हो, it will convert into mathematical model. Now मैकेनिकल सिस्टम के बारे में हम बात करेंगे. तो मैकेनिकल सिस्टम हैज टू टाइप ऑफ मोशन, ट्रांसलेशनल मोशन एंड रोटेशनल मोशन. फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हाट इज ट्रांसलेशनल मोशन? जैसे कि कोई एक अगर ऑब्जेक्ट हो, जैसे कि वन एक कोई एक ऑब्जेक्ट है, अगर हम यहां पे से इसको ऐसे फोर्स लगा दें देन इट विल मूव लिनियरली ओनली. वो ऑब्जेक्ट क्या करेगा? वो लिनियरली मूव करेगा. तो दिस टाइप ऑफ मोशन इज नोन एज ट्रांसलेशनल मोशन. एंड व्हाट इज रोटेशनल मोशन? रोटेशनल मोशन, अगर कोई ऑब्जेक्ट ऐसे घूम रहा हो, रोटेट हो रहा हो, देन दिस टाइप ऑफ मोशन इज रोटेशनल मोशन. ट्रांसलेशनल मोशन को हम थ्री ऑब्जेक्ट से समझेंगे, जैसे कि फर्स्ट इज मास, स्प्रिंग एंड फ्रिक्शन. First of all, we discussed about mass. If that is one body, कोई अगर object है और अगर इस object के हम ऐसे force लगाते हैं, it has some mass m, that is one object and it has mass m and that is put on one surface. अगर उस object पे हम अगर इस direction में या फिर कोई भी direction में force लगाते हैं, then it will move from one place to another place. It changes its position. उसका जो place है वो बदल जाएगा. Then that is displacement. It's called is displacement. We denote here x. If we apply force to this of mass object or body, then it will have, it has some displacement x. And by Newton's motion law, we can write this force. इस ऑब्जेक्ट पे लगता हुआ जो फोर्स है, वी कैन राइट एफ इज इक्वल टू एम इन टू ए एंड ए इज एक्सिलरेशन, दैट इज मास एंड दैट इज एक्सिलरेशन. नाउ वी नो दैट ए इज इक्वल टू एक्सिलरेशन इज इक्वल टू रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी डीवी बाय डीटी एंड वी ऑल्सो नो दैट वेलोसिटी वी इज रेट ऑफ चेंज ऑफ प्लेस डिस्टेंस dx by dt, dx by dt, distance upon time. If we put here, then it will convert into, in place of v, then we can write d square x by dt square. Then I am writing here in place of a, f of t is equal to m into, in place of a, we can write d square x of t by dt square. That is the main equation. What is the force of mass when what is the force when we apply force on any object in terms of displacement? F of t is equal to m into d square x of t by dt square. Now if we apply Laplace transform, then Laplace transform is system t convert into s, so that we can write here f of s is equal to m into s square, because here second order, the order of differentiation is 2, so that we can write here s square into x of s. The Laplace transform of d square x of t by dt square is s square x of s. That is the mass, what is the force and what force happen on mass in terms of displacement. Now we discussed about spring.
वो एक स्प्रिंग है और वो फिक्स सरफेस फिक्स दे कोई एक पॉइंट पे, और अगर इसके ऊपर जो फोर्स लग रहा है और उसके कांस्टेंट को हम कैसे इंडिकेट करेंगे, अगर कोई फोर्स लग रहा है देन इट विल चेंज इज पोजिशन देन एंड दिस इज गिवन बाय डिस्प्लेसमेंट एक्स एंड फोर्स इज गिवन बाय एफ ऑफ टी इज इक्वल टू स्प्रिंग कांस्टेंट के इनटू एक्स ऑफ टी, एफ ऑफ टी इज इक्वल टू के स्प्रिंग कांस्टेंट इनटू एक्स ऑफ टी। अगर कोई भी स्प्रिंग को हम अगर ऐसे फोर्स अप्लाई कर रहे हैं देन इट विल चेंज इज शेप, इट विल चेंज इज शेप एंड दिस फोर्स इज गिवन बाय एफ ऑफ टी बराबर एफ ऑफ टी इज इक्वल टू के इंटू एक्स ऑफ टी। नाउ अप्लाई लाप्लास ट्रांसफॉर्म सो दैट वी कैन राइट एफ ऑफ एस इज इक्वल टू के इंटू एक्स ऑफ टी इज कन्वर्टेड इंटू एक्स ऑफ एस, दैट इज द लाप्लास ट्रांसफॉर्म। सो मेन इक्वेशन फॉर स्प्रिंग फोर्स एफ ऑफ टी इज इक्वल टू के इंटू एक्स ऑफ टी। नाउ फ्रिक्शन, अगर कोई ऑब्जेक्ट के ऊपर फोर्स लग रहा है और वो मूव कर रहा है कोई सरफेस पे, देन फ्रिक्शन विल हैपन बिटवीन मूविंग ऑब्जेक्ट एंड दिस सरफेस। कोई भी ऑब्जेक्ट और सरफेस के बीच में फ्रिक्शन लग रहा है और फ्रिक्शन विस्कोस फ्रिक्शन को हम इंट्रोड्यूस करेंगे डैम्पर और डैशपॉट, एंड हियर द फोर्स इज अप्लाइड एफ ऑफ टी इज इक्वल टू बी डी एक्स ऑफ टी बाई डी टी एंड बी इज फ्रिक्शन कॉन्स्टेंट बी डैम्पर डी एक्स ऑफ टी बाई डी टी, दैट इज द मेन इक्वेशन। एंड वेन वी अप्लाई लाप्लास ट्रांसफॉर्म देन वी कैन राइट एफ ऑफ टी इज इक्वल एफ ऑफ एस इज इक्वल टू बी एस इंटू एक्स ऑफ एस, हियर वन टाइम ऑफ डिफ्रेंसिएशन सो दैट वी कैन राइट हियर एस इंटू एक्स ऑफ एस, दैट इज द ट्रांसलेशनल मोशन ऑब्जेक्ट मास स्प्रिंग एंड फ्रिक्शन। नाउ वी डिस्कस अबाउट रोटेशनल मोशन। जैसे कि मैंने बताया कोई ऑब्जेक्ट अगर ऐसे रोटेट हो रहा हो देन दिस मोशन इज रोटेशनल मोशन। इन रोटेशनल मोशन सम चेंजेस कंपेयर टू ट्रांसलेशनल मोशन, इनर्शिया जे इन प्लेस ऑफ एम, टॉर्क इन प्लेस ऑफ फोर्स, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट थीटा इन प्लेस ऑफ सॉरी एंगुलर डिस्प्लेसमेंट थीटा इन प्लेस ऑफ एक्स, एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा इन प्लेस ऑफ वी, एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा इन प्लेस ऑफ एक्सेलरेशन ए। For discussed about rotational motion, we discussed three object inertia J, damper and spring. Here one disc is fixed with his one point and when it will rotate, it changes its angle with his own axis, that is angular displacement theta. Translational motion में जो object का displacement हो रहा था x जितना, जो हमने indicate किया था x जितना, वो यहाँ पे हम एंगुलर डिस्प्लेसमेंट के द्वारा बताएंगे थीटा, एक्स इज कन्वर्टेड इनटू थीटा इन रोटेशनल मोशन एंड इट विल रोटेट। तो हियर टॉर्क इज इन रिप्लेस ऑफ एफ टॉर्क, सो दैट फॉर इनर्शिया जे टॉर्क इज गिवन बाय टी इज इक्वल टू जे डी स्क्वायर थीटा ऑफ टी बाय डी टी स्क्वायर, एंड angular velocity omega is written here d theta by dt, so that I am writing here 1 d of theta by dt, 1 d is present j d by dt into omega of t, that is the main equation for inertia j. Now we discussed about damper, then torque is given by t of t is equal to b d theta of t by dt, and d theta of t by dt is given by angular velocity omega t, then we can write here t of t is equal to b omega of t. Now spring constant is k and that is angular displacement, so t of t is given by k into theta of t, that is the rotational motion. Now what is comparison between translational motion and rotational motion? In translational motion mass m and in rotational motion inertia J.
सेम जैसे कि ट्रांसलेशनल मोशन में हमने फोर्स का जो फॉर्मूला लिखा था मास के लिए m इंटू डी स्क्वायर एक्स ऑफ टी बाई डी टी स्क्वायर, और रोटेशनल मोशन में हम क्या लिख रहे हैं और फोर्स की जगह पे होगा टॉर्क टी, एम की जगह पे जे डी स्क्वायर थीटा ऑफ टी बाई डी टी स्क्वायर, देन मास इज कन्वर्टेड इंटू जे इन रोटेशनल मोशन एंड डिस्प्लेसमेंट एक्स इज कन्वर्टेड इंटू थीटा एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, मास एम इज जे, डैम्पर और स्प्रिंग दोनों में कौन सेम रहेगा, डैम्पर भी दोनों में रोटेशनल मोशन में भी डैम्पर स्प्रिंग स्प्रिंग के, फोर्स इज कन्वर्टेड इंटू टॉर्क, यहाँ पे एफ है ट्रांसलेशनल मोशन के लिए क्योंकि वो लिनियरली मूव रहा है, और रोटेशनल मोशन में टॉर्क, सो टॉर्क हियर टी। नाउ डिस्प्लेसमेंट एक्स, जैसे मैंने आपको बताया डिस्प्लेसमेंट एक्स मतलब यहां से यहां डिस्प्लेस हो रहा है, रोटेशनल में क्या हो रहा है उसका एंगल चेंज हो रहा है, तो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट थीटा, वेलोसिटी वी इज गिवन बाय डीएक्स बाय डीटी, और हियर एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा इज इक्वल टू डी थीटा ऑफ बाय डीटी। सो इफ यू हैव एनी डाउट देन यू कैन कमेंट मी और यू कैन कॉन्टेक्ट मी ऑन माई व्हाट्सएप नंबर विच इज गिवन इन माई डिस्क्रिप्शन। थैंक यू।